ಬೆಳಗಾವಿಗೆ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಆಗಮನವಾಗಿದೆ. ಜಿಲ್ಲಾ ಕ್ರೀಡಾಂಗಣದಲ್ಲೇನು ಬಿಜೆಪಿಯ ಬೃಹತ್ ಸಮಾವೇಶ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಆ ಸಮಾವೇಶಕ್ಕೆ ಇನ್ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಅವರು ಆ ವೇದಿಕೆಯನ್ನ ಏರಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಹಸ್ರಾರು ಸಂಖ್ಯೆಯಲ್ಲಿ ಜನ ಕೂಡ ನೆರೆದಿದ್ದಾರೆ. ಆ ದೃಶ್ಯವನ್ನ ನೀವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ಕುಂದಾನಗರಿಯಲ್ಲಿ ಮೋದಿ ಮೇನಿಯಾ ಈಗ ಆರಂಭ ಆಗಿದೆ. ಚಿಕ್ಕಮಗಳೂರಿನಿಂದ ನೇರವಾಗಿ ಬೆಳಗಾವಿಗೆ ಬಂದಂತಹ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಜಿಲ್ಲಾ ಕ್ರೀಡಾಂಗಣದ ಬಿಜೆಪಿಯ ಬೃಹತ್ ಸಮಾವೇಶದಲ್ಲಿ ಅವರೀಗ ಭಾಷಣವನ್ನ ಮಾಡಲಿದ್ದಾರೆ. ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಮೋದಿ ಅವರ ಭಾಷಣ ಆರಂಭ ಆಗುತ್ತೆ. 20ನೆಯ ಚುನಾವಣಾ ಪ್ರಚಾರದ ಭಾಷಣವನ್ನ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಅವರು ಮಾಡ್ತಾ ಇರುವಂತದ್ದು. ಎಸ್, ವೇದಿಕೆಯನ್ನ ಏರಿರುವಂತಹ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಅವರನ್ನ ನೀವೀಗ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ. ನೇನು ಕೆಲವೇ ಕ್ಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಭಾಷಣ ಆರಂಭಿಸ್ತಾರೆ. ಮಾದೇವಪ್ಪ ಯಾದವಾಡ ಅವರನ್ನ, ಅನಿಲ್ ಬೆನಕಿ ಅವರನ್ನ, ಸಂಜಯ್ ಪಾಟೀಲ್ ಅವರನ್ನ, ಎಲ್ಲ 10 ಜನ ಶಾಸಕರನ್ನ, ನಾನು ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳನ್ನ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಎಲ್ಲ, ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆಯಿಂದ ಆಗಮಿಸಿದ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬ ಹಳ್ಳಿಯಲ್ಲಿಂದ ಬಂದಂತ ಭಾರತೀಯ ಜನತಾ ಪಕ್ಷದ ಕಾರ್ಯಕರ್ತ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರನ್ನ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕವಾಗಿ ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ನೀವು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಮಾತನ್ನು ಕೇಳಬೇಕಾಗಿದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಅವ್ರನ್ನ ಬೆಳಗಾವಿ ಜನತೆಯ ಪರವಾಗಿ ಸನ್ಮಾನವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ದಯವಿಟ್ಟು ಆಮೇಲೆ ಅವರ ಮಾತನ್ನ ಕೇಳುವಂತೀರ. ಇವತ್ತು ಅವರ ಸನ್ಮಾನವನ್ನ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಅತ್ಯಂತ ಕಾತುರದಿಂದ ಯಾರ ಮಾತುಗಳನ್ನ ಕೇಳಬೇಕಂತೇಳಿ ಕಳೆದ ಒಂದು ಗಂಟೆಯಿಂದ ಬಿಸಿಲನ್ನು ಲೆಕ್ಕಿಸದೆ ಇಲ್ಲಿ ಕುಳಿತಿದ್ದೇವೆ. ಅಂತ ಮಹಾನುಭಾವ ವಿಶ್ವಮಾನ್ಯ ನಾಯಕ, ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನೆಚ್ಚಿನ ಪ್ರಧಾನಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಶ್ರೀ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ತಮ್ಮನ್ನೆಲ್ಲ ಉದ್ದೇಶಿಸಿ ಮಾತನಾಡಬೇಕಂತೇಳಿ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪರವಾಗಿ ಅವರಲ್ಲಿ ವಿನಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ, ಭಾರತ್ ಮಾತಾ ಕಿ. ಕುಂದಾ ನಗರಿ ಬೆಳಗಾವಿಯ ಮಹಾಜನತೆಗೆ ನನ್ನ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಸಂತ ಜಗಜ್ಯೋತಿ ಬಸವೇಶ್ವರ, ಛತ್ರಪತಿ ಶಿವಾಜಿ ಮಹಾರಾಜ್, ಬೇಲವಡಿ ರಾಣಿ ಮಲ್ಲಮ್ಮ, ಕಿತ್ತೂರು ರಾಣಿ ಚೆನ್ನಮ್ಮ, ವೀರ್ ಸಂಗೋಳ್ಳಿ ರಾಯಣ್ಣ, ಮುತಾನ್ ಮಹಾಪುರುಷರಿಗೆ ನನ್ನ ನಮನ್ಗಳು. ಬೆಳಗಾವಿ ಸಾಮರಸ್ಯದ ನಾಡು, ಈ ವಿಶಾಲ ಸಭೆಗೆ ಬಂದಿರುವ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಗೆ ನನ್ನ ಪ್ರಣಾಮಗಳು. ಮುಜೆ ಬತಾಯಾ ಗಯಾ ಕಿ ಟ್ರಾನ್ಸ್ಲೇಷನ್ ನಹಿ ಕರ್ನಾ ಹೈ, ಸಹಿ ಪಕ್ಕಾ? ಜನತಾ ಜನಾರ್ದನ ಹಮಾರ ಹೈಕಮಾಂಡ್ ಹೈ, ಆಪ್ ಜೋ ಕಹೆಂಗೆ ವೋ ಹಮ್ ಕರೆಂಗೆ. ಮುಜೆ ಪೆಹಲೆ ಭಿ ಕೈ ಬಾರ್ ಯಹಾ ಆನೆ ಕಾ ಮೌಕಾ ಮಿಲಾ ಹೈ, ಇಸ್ ಸ್ಥಾನ ಪರ್ ಭಿ ಆಪ್ಕೊ ಸಂಬೋಧಿತ ಕರ್ನೆ ಕಾ ಮೌಕಾ ಮಿಲಾ ಹೈ. ಲೇಕಿನ್ ಕರ್ನಾಟಕಕ್ಕೆ ಭಾಯಿಯೋ ಬಹನೋನೆ ಇತನಾ ಪ್ರೇಮ ಬರ್ಸಾಯಾ ಹೈ, ಇತನಾ ಪ್ರೇಮ ಬರ್ಸಾಯಾ ಹೈ, ಇತನೆ ಆಶೀರ್ವಾದ ದಿಯೆ ಹೈ, ಶಾಯದ್ ಹಿ ಕೋಯಿ ಇಸ್ಕಿ ಕಲ್ಪನಾ ಕರ್ ಸಕ್ತಾ. ಮೈ ಆಪ್ ಸಬ್ಕಾ
हृदय से आभार व्यक्त कर रहा हूं। यहां मंच से मैं देख रहा हूं जैसे पूरा केसरिया सागर लहरा रहा है। भाइयों बहनों, चुनाव सभाओं में जब पॉलिटिकल पार्टियां एडवर्टाइजमेंट देती है तो लिखती है फलाने फलाने आने वाले हैं, विशाल जनसभा होगी, ऐसा लिखते हैं ना, लिखते हैं ना। मैं पहली बार देख रहा हूं कि कांग्रेस पार्टी अपनी एडवर्टाइजमेंट में उनके बड़े से बड़े नामदार का नाम लिखते हैं, उनकी सभा, और नीचे लिखते हैं कीरू सभा, कीरू। कहां विशाल जनसभा की बातें, और कांग्रेस पार्टी सिकुड़ते सिकुड़ते कीरू सभा कीरू, ये हाल हो गया इसका। भाइयों बहनों, कांग्रेस पार्टी हिंदुस्तान के हर कोने से समाप्त हो चुकी है, लेकिन कांग्रेस के लोगों को भी पता नहीं है ये सिर्फ राज्यों में से नहीं, ये कांग्रेस पार्टी जनता जनार्दन के दिलों से उखड़ चुकी है। भाइयों बहनों, अब मतदान को 60-70 घंटे बाकी है, प्रचार अभियान पुरजोश चल पड़ा है। मेरी अपेक्षा थी कि कांग्रेस पार्टी, उसके मुख्यमंत्री, उनके मंत्री, उनके दिल्ली से आने वाले नामदार वे इस चुनाव में 5 साल में कर्नाटका की कांग्रेस सरकार ने क्या किया, कैसे किया, किस किस के लिए किया, कब कब किया, क्यों किया, इसका हिसाब देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, हिसाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, सरकार में बैठे हैं पल पल का हिसाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, पाई पाई का हिसाब देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, दे रहे हैं क्या, दे रहे हैं क्या, जवाब दे रहे हैं क्या, अपने काम की चर्चा कर रहे हैं। पूरे चुनाव में मैं तो हैरान हूं, बस मोदी ही मोदी, भाई बीजेपी की सभा में मोदी मोदी तो मैं समझ सकता हूं, लेकिन कांग्रेस की सभा में भी मोदी। अब ये मोदी उनके दिलों में भी ऐसा घुस गया है कि कल यहां के मुख्यमंत्री किसी और जगह पर सभा दे रहे थे, नरेंद्र नाम का कोई और कैंडिडेट था, लेकिन पूरी सभा में वो नरेंद्र मोदी बोल रहे थे। और इतना ही नहीं, वो ये भी बोल रहे थे नरेंद्र मोदी ने ये काम किया, नरेंद्र मोदी ने ये अच्छा काम किया। तब पता चलता है भगवान जरूर होता है, कभी न कभी तो उनको सच बोलने के लिए मजबूर कर ही देता है। भाइयों बहनों, 12 मई को मतदान है,
अब जितना समय बचा है मैं आपसे आग्रह करता हूं, मैं बेलगावी से पूरे कर्नाटक की जनता को आग्रह करता हूं, जागते रहिए, चौकन्ने रहिए, घर घर जाइए, मतदाताओं को मिलिए और 12 तारीख को मतदान मथक पर सबको ले जाइए, कमल के फूल पर बटन दबाइए, कमल के फूल पर बटन दबाइए और भारतीय जनता पार्टी येदियुरप्पा के नेतृत्व में सरकार बनाइए। भाइयों बहनों, लेकिन ये कांग्रेस पार्टी, मैंने सुना है अब उन्होंने प्रचार करना थोड़ा कम कर दिया है, कहते हैं नजर नहीं आते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि उनको अब पता चल गया है कर्नाटक में उनकी विदाई निश्चित है। और इसलिए मरता क्या न करता, अब कांग्रेस पार्टी ऐसे हथकंडे अपना रही है जो लोकतंत्र की पवित्रता में शोभा नहीं देते हैं। आज आपने मीडिया रिपोर्ट देखा होगा, हजारों की तादाद में फर्जी आई कार्ड के बंडल मिले, बंडल 1 लाख से ज्यादा स्टील के बक्सों में बंद वोटर की पर्चियां मिली और कुछ तो जैसे ही लोग पहुंचे बंडल के बंडल लेकर के भाग भी गए। ये फर्जी वोटर आई की क्यों जरूरत पड़ी भाई, ये फर्जी पर्चियां क्यों बनानी पड़ी? 4 लाख की कॉन्स्टिट्यूंसी और 1 लाख फर्जी पर्चियां मिले, ये सिर्फ एक जगह पे नहीं, ये कांग्रेस ने पूरे कर्नाटका में 40-50 विधानसभाओं पर ऐसा खेल करके रखा होगा। और इसलिए आप सब चौकन्ने रहिए, जागरूक रहिए, कोई भी गलत काम किसी को करने मत दीजिए, ये लोकतंत्र का उत्सव है, ये पवित्र उत्सव है, उसमें ऐसा कोई पाप चल नहीं सकता है। करेंगे करेंगे, जोर से बोलिए करेंगे, जागते रहेंगे, घर घर जाएंगे, गलत कामों को रोकेंगे। भाइयों बहनों, जब बदामी का नाम आया, मुख्यमंत्री रातों रात पिछले दरवाजे से बदामी पहुंच गए, बचाओ बचाओ बचाओ, बदामी वाले भी बचाने वाले नहीं है। और कल जो वहां घटना घटी है, जिस रिसोर्ट में मुख्यमंत्री रहे थे उसी रिसोर्ट में दूसरे दिन रेड हुआ, लाखों रुपए पकड़े गए और करोड़ों रुपयों की लेती देती के कागज पकड़े गए। ये बदामी को भी बदनामी देने से बचो, कांग्रेस के लोगों इतनी तो शर्म रखो, लेकिन ये पाप भी उन्होंने किया है। और इसलिए भाइयों बहनों, मैं आपसे आग्रह करने आया हूं कि आप इस चुनाव में आने वाले 3 दिन बराबर चौकन्ने रहिए, मरता क्या न करता, ये मैं कांग्रेस के कारनामों में देख रहा हूं। और इसलिए जनता जनार्दन कांग्रेस के इन खेलों को समझे। दूसरा, पिछले 3-4 चुनाव में हमने देखा है, चुनाव के आखिरी समय सोशल मीडिया के द्वारा ऐसा झूठ डाल देते हैं,
ऐसा झूठ फैला देते हैं, कभी कभी तो खुद उम्मीदवार भी दुविधा में पड़ जाए, ऐसा झूठ चला देते हैं। रातों रात चला देंगे वो बैठ गया, रातों रात चला देंगे वो यहां जुड़ गया, कौन वेरीफाई करने जाएगा। और इसलिए भाइयों बहनों, ये 72 घंटे कल्पना बाहर का झूठ ये कांग्रेस पार्टी चलाएगी, उसको भी बराबर समझ करके रिस्पॉन्ड कीजिए, ये मेरा आपसे आग्रह है। भाइयों बहनों, इस चुनाव में आपने देखा होगा ट्रक पकड़े गए, ट्रक, और ट्रक में क्या पकड़ा गया, क्या पकड़ा गया, क्यों भाई, अचानक कुकर की जरूरत पड़ी। नाना एक कांग्रेस वालों को क्या पकाना था भाई, मैं समझता नहीं हूं भाई, ये नेता के फोटो के साथ कुकर, क्या ये पवित्र चुनाव चल रहा है क्या। मुख्यमंत्री जी ये तो बताओ, मीडिया का रिपोर्ट कहता है चुनाव घोषित होने के बाद 130 करोड़ रुपए पकड़े गए, सोने के बिस्किट पकड़े गए, कुकर पकड़े गए, कल बादामी के रिसोर्ट में से नोटों के बंडल पकड़े गए, ये वो 10% वाला है क्या, जरा बताओ तो सही भाइयों बहनों। लेकिन एक बात मान लीजिए, 2014 में जब से मैंने कार्यभार संभाला है, बेईमानों के खिलाफ लड़ाई लड़ी है और लड़ता रहूंगा। जिन्होंने देश को लूटा है उन्हें देश को लौटाना ही पड़ेगा, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूं। मैं रुकने वाला नहीं हूं, मैं थकने वाला नहीं हूं, मैं झुकने वाला नहीं हूं, मैं जूझने वाला हूं। यहां के स्थानीय मंत्री कांग्रेस के आईटी के रेड पड़े, दीवारों में से पैसे निकलते हैं, बिस्तर के नीचे से कैसे पैसे निकलते हैं, और एक महिला कांग्रेस कार्यकर्ता वो भी। भाइयों बहनों, ये रुपयों का खेल, ये पैसे आपकी मेहनत के पैसे हैं, कर्नाटक के गरीब जनता की मेहनत के पैसे हैं, इन्होंने सत्ता में बैठ करके लूट चलाई है। और इसलिए भाइयों बहनों, ऐसे लोगों को कुर्सी से हटाना, ये इस चुनाव में हम सबकी, कर्नाटक की जनता के प्रति कर्ज चुकाने का कार्यक्रम है। ऐसे लोगों को एक पल भी शासन में रहने का हक नहीं है। और इसलिए भाइयों बहनों, मैं आपसे आग्रह करने आया हूं, मैं आपसे अनुरोध करने आया हूं, भाइयों बहनों, कांग्रेस जो खेल खेल रही है उसको जानना होगा। अब दूसरी तरफ हमारा सपना है 2022 में जब आजादी के 75 साल होंगे, देश के हर गरीब को उसका अपना रहने का घर होना चाहिए, मध्यम वर्ग का हो, निम्न मध्यम वर्ग का हो, गरीब हो, ऐसा कोई परिवार न हो जिसके पास अपना रहने का घर न हो। भाइयों बहनों, घर भी जिसमें नल में जल हो, शौचालय हो, बिजली हो, नदी में बच्चों के पढ़ाई का प्रबंध हो, ऐसा काम 2022 तक पूरा करना चाहते हैं। भाइयों बहनों,
घर में एलईडी बल्ब हो ताकि बिजली का बिल कम आए, मध्यम वर्ग के परिवार का साल का 500, 700, 1000, 2000 रुपया बिजली के बिल में बच जाए ताकि बच्चों के दूध के लिए वो पैसा खर्च सके, इसलिए हम एलईडी बल्ब का अभियान चलाया। 28 करोड़ एलईडी बल्ब बांटे गए, इससे 12-14 हजार करोड़ रुपया का बिजली का बिल कम हुआ है, जो गरीब और मध्यम वर्ग के परिवार के जेब में ये पैसा बचा है। भाइयों बहनों, 7 करोड़ से ज्यादा शौचालय बनाने का काम पूरा कर दिया है। भाइयों बहनों, 31 करोड़ प्रधानमंत्री जनधन अकाउंट खोले हैं, 12 करोड़ से ज्यादा नौजवानों को मुद्रा योजना के तहत कर्ज देने का काम किया है, बिना गारंटी कर्ज दिया है ताकि वो अपने पैरों पर खड़ा होकर के अपना रोजगार चलाए। पहली बार देश में 90 पैसा, एक रुपया भी नहीं, 90 पैसे में हमने प्रधानमंत्री जीवन रक्षा बीमा बनाया और आज देश में 19 करोड़ लोग इस बीमा योजना का लाभ ले रहे हैं। और जिनके परिवार में मुसीबत आई, इस बीमा में से 2200 करोड़ रुपया गरीबों के घर में पहुंच गया, 2-2 लाख रुपया पहुंच गया। 90 पैसे में इतनी बड़ी सेवा एक ईमानदार सरकार कर सकती है, जो हमने करके दिखाया है। भाइयों बहनों, हमारा देश आधुनिक हो, टेक्नोलॉजी का लाभ मिले, और इसलिए देश के ट्रांसफॉर्मेशन में ये हमारी बेलगावी कर्नाटक की दूसरी राजधानी है जी। ये शिक्षा का धाम है, इनोवेशन टेक्नोलॉजी बेलगावी ने अपना नाम कमाया है। भाइयों बहनों, विकास की स्पीड अगर बढ़ानी है, विकास का स्केल बढ़ाना है, तो हमें स्किलफुली आगे बढ़ना होगा, और इसलिए स्पीड, स्केल, स्किल, ये टेक्नोलॉजी के बिना संभव नहीं है। भाइयों बहनों, हमने डायरेक्ट बेनिफिट स्कीम, ये कांग्रेस वालों ने कटकी करने के लिए कैसा कारोबार चलाया है आप हैरान हो जाओगे। जो बेटी पैदा नहीं हुई वो बड़ी हो जाती है, पैदा नहीं हुई बड़ी हो जाती है, फिर थोड़े दिन में विधवा हो जाती है, शादी नहीं हुई, पैदा नहीं हुई, बड़ी नहीं हुई, विधवा हो जाती है। और सरकारी फाइल में ऐसी विधवा के नाम से पेंशन जाता है। बताइए भाइयों, कितनी चोरी होती होगी, कितने रुपये लूटे जाते होंगे, और नाम गरीब का, काम है बिचौलियों का, मिडल मैन का। हमने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम शुरू की, सरकार की 300 के करीब योजनाएं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, जो लाभार्थी है उसके बैंक खाते में सीधे पैसा जमा होते हैं। इसका परिणाम ये आया, जो फर्जी नाम थे, जो भूतिया नाम थे, वो सारे निकल गए, करोड़ों की तादाद में निकल गए। और परिणाम ये हुआ, टेक्नोलॉजी का लाभ ये हुआ, 80,000 करोड़ रुपये से ज्यादा, ये छोटी रकम नहीं है भाइयों बहनों, 80,000 करोड़ रुपये से ज्यादा ये जो रुपया चोरी होता था वो बंद हो गया, देश की जनता के काम आएगा। भाइयों, भाइयों बहनों, मैंने एक प्रगति बैठक करता हूं, मैं टेक्नोलॉजी का गवर्नेंस में कैसे उपयोग होता, मैं हर महीने, देश के प्रधानमंत्री ने कभी ऐसा काम नहीं किया है जो आज मैं कर रहा हूं, हर महीने
टेक्नोलॉजी के माध्यम से टीवी स्क्रीन पे सभी राज्यों के मुख्य सचिव होते हैं, चीफ सेक्रेटरी होते हैं, भारत सरकार के सभी सचिव होते हैं और पुराने जितने प्रोजेक्ट जिसकी घोषणाएं करते रहे, पत्थर डालते रहे, रिबिन काटते रहे, दिया जलाते रहे, अरबों खरबों की एडवर्टाइजमेंट देते रहे लेकिन काम के नाम पर जीरो, ऐसे सारी चीजें मैं खोज रहा हूं। आप हैरान होंगे, 30-30, 35-35 साल बीत गए, कागज पे प्रोजेक्ट की चर्चा, बाद में 30 साल कुछ नहीं। मैंने खोजा, अफसरों के पूछना शुरू किया, टेक्नोलॉजी सबको बिठाता हूं, एक साथ पूरी सरकार बिठाता हूं और आप हैरान हो जाएंगे, 10 लाख करोड़ रुपया, ये छोटा आंकड़ा नहीं है, 10 लाख करोड़ रुपयों के ये लटके भटके प्रोजेक्ट मैंने निकाले और चालू करवाए। भाइयों, ये लोग ऐसे थे, रेलवे बजट में मैंने ढूंढ के निकाला, अभी तो बहुत होगा ढूंढना बाकी है मेरा, 1500 ऐसी योजनाएं घोषित की पार्लियामेंट में, की एमपीओ ने तालियां बजाई, लेकिन 1500 प्रोजेक्ट बाद में इसका क्या हुआ न रेलवे को पता है, न नेता को पता है, न देश को पता है। ये काम करके गई है सरकारें, मैं टेक्नोलॉजी से इन सारी चीजों को ठीक कर रहा हूं। मैंने अभी एक जेम पोर्टल बनाया है, GEM, जो भी व्यक्ति, गरीब से गरीब व्यक्ति भी अगर छोटा मोटा माल बेचता है वो उसमें रजिस्ट्री करवा सकता है और सरकार को कह सकता है कि मैं वेस्ट पेपर बास्केट बेचता हूं, मैं सप्लाई कर सकता हूं, मेरी इतनी कीमत है, मेरी ये क्वालिटी है। सारे देश के लोग उसमें आते हैं, कोई टेंडर नहीं, कुछ नहीं, सीधा क्लियर कट होता है, पैसे कम है, माल अच्छा है, सरकार ऑर्डर दे देती है, गरीब से गरीब व्यक्ति का माल भी भारत सरकार खरीदती है। भाइयों बहनों, आपको हैरानी होगी, मुझे एक दिन, मेरा एक नियम है कि हर दिन जो चिट्ठियां मुझे आती हैं उसमें से कोई भी एक 10-15 चिट्ठियां मैं उठा करके खुद पढ़ता हूं। चिट्ठियां तो हजारों आती हैं, सब तो पढ़ना संभव नहीं होता है, लेकिन कोई भी ऐसे उठा लेता हूं 15, उससे मुझे पता चलता है देश में क्या चल रहा है। एक चिट्ठी मुझे तमिलनाडु की एक महिला की मिली, उसने लिखा था, बड़ा गजब का अनुभव था मेरा। उसने कहा कि मेरे पति नौकरी करते हैं, मेरी 2 बेटियां हैं, उनकी शादी करनी है और इसलिए मैंने सोचा कि मैं भी कोई आर्थिक कारोबार करूं ताकि मेरी बेटियों की शादी करने में आर्थिक मदद हो जाए। तो मैं सोच रही थी तो मेरी बेटियों ने कहा कि तुम मुद्रा लोन ले लो ना, पैसा मिल जाएगा बैंक से। बोले मैं मुद्रा लोन लेने गई, मेरी बेटियों ने मुझे समझाया, वो पढ़ी लिखी है, तो मुझे मुद्रा से मुझे 50,000 रुपया मिल गया। मैं घर आई, फिर मैंने सोचा थोड़ा थोड़ा सामान लूंगी और अगल बगल में बेचूंगी, कमाई शुरू करूंगी। तो बेटियों ने कहा ये भारत सरकार का एक पोर्टल है जेम, उसमें तुम अपना रजिस्टर करवा दो। बेटियां पढ़ी लिखी हैं तो बोले मैंने रजिस्ट्री करवा दी और बोले मैंने, मैं जो माल बेचती थी ला ला करके वो सारा उसमें लिख दिया। तो बोले एक दिन प्रधानमंत्री कार्यालय से मुझे चिट्ठी आई कि प्रधानमंत्री कार्यालय को चाय गर्म रखने के लिए 2 फ्लास्क की जरूरत है। तो मैंने अपना दाम लिख करके भेज दिया तो प्रधानमंत्री ने मुझे ऑर्डर दे दिया, मैंने माल भेज दिया, प्रधानमंत्री ने पेमेंट दे दिया। बोले मैं तमिलनाडु के गांव की एक महिला सोच भी नहीं सकती हूं कि यह व्यवस्था से देश के प्रधानमंत्री को चाय के लिए थर्मोस में दे सकती हूं और जिसका मुझे समय से पैसा मिल जाता है, मैं सरकार ऐसे चलाता हूं। ये जेम पोर्टल आप भी जाकर के देखिए, आपके यहां भी कोई बनाते हो जेम में रजिस्ट्री करवाइए, आप अपनी चीज डालिए, सरकार को जरूरत होगी और पैसे ठीक होंगे, सरकार सीधा आपसे ले लेगी। भाइयों बहनों, कोई बड़े बड़े मिल मालिकों की जरूरत नहीं, बड़े बड़े टेंडर की जरूरत नहीं,
सीधा सीधा काम होता है, ये काम हम करते हैं। भाइयों बहनों, आपको जानकर के और मैं चाहूंगा आप इसका फायदा उठाइए। उमंग नाम की एक ऐप बनाई हमने, उमंग ऐप। इस उमंग ऐप में भारत सरकार की 200 से ज्यादा सेवाएं आप उस मोबाइल फोन की ऐप से प्राप्त कर सकते हैं। क्या टेक्नोलॉजी का उपयोग होता है ये आप देख सकते हो भाइयों बहनों, क्योंकि हमें देश को आगे ले जाना है। किसानों के लिए टेक्नोलॉजी सॉइल हेल्थ कार्ड, किसानों के लिए टेक्नोलॉजी इनाम मार्केट, सीधा ऑनलाइन वो अपना माल बेच सके, ये व्यवस्था हमने की है। भाइयों बहनों, आशा वर्कर, उनको हमने टैबलेट दिए टेक्नोलॉजी के। हर गांव की हेल्थ की स्थिति वो डेली गांव की आशा वर्कर भरती है और रियल टाइम भारत सरकार में इसका हिसाब किताब पहुंचता है। ये एफिशिएंसी लाने का ये काम आज हम कर रहे हैं। भाइयों बहनों, स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन, देश के लाखों नौजवान भारत सरकार के साथ जुड़ते हैं, 36-36 घंटे नॉन स्टॉप हैकेथॉन करते हैं और देश के विकास में टेक्नोलॉजी लाने का प्रयास कर रहे हैं। भाइयों बहनों, हम टेक्नोलॉजी को इसलिए ला रहे हैं, हम टेक्नोलॉजी का महत्व इसलिए समझते हैं क्योंकि हमारा मकसद है इंडिया फर्स्ट। इंडिया फर्स्ट कांग्रेस का मकसद है परिवार फर्स्ट। सब कुछ नामदार के लिए, सब कुछ एक परिवार के लिए। और इसलिए भाइयों बहनों, एक तरफ दुनिया आधुनिकता की तरफ बढ़ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात कर रही है, टेक्नोलॉजी स्पेस टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रही है, और ये कांग्रेस पार्टी 18वीं शताब्दी की सोच लेकर के चल रही है। और इसलिए वो आरोप लगाते हैं, ईवीएम का डर फैलाते, ईवीएम। और आप लिख रखिए, अभी से मैं कहता हूं, 15 तारीख को 2 बजे चुनाव नतीजे आने के बाद चू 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 कांग्रेस चालू कर देगी ईवीएम की गड़बड़, ईवीएम की गड़बड़, ईवीएम की गड़बड़। जब भी चुनाव हार जाते ईवीएम की गड़बड़, लोगों को टेक्नोलॉजी के खिलाफ भड़का रहे हैं। अगर मोदी ये ईवीएम से आपका वोट चुरा लेगा, अगर आप आधार का उपयोग करोगे तो मोदी आपकी प्राइवेसी चुरा कर लेगा, अगर आप मोबाइल ऐप करोगे तो मोदी आपका डेटा चुरा लेगा, अगर आप डिजिटल पेमेंट करोगे तो मोदी आपका रुपया चुरा लेगा। पता नहीं क्या क्या बोल रहे हैं। भाइयों बहनों, क्या ऐसे हिंदुस्तान आधुनिक होगा? क्या होगा? क्या आधुनिक भारत आगे बढ़ेगा? क्या ये मरी पड़ी मानसिकता वालों को देश दिया जा सकता है? क्या ये डूबे हुए लोगों को कर्नाटक दिया जा सकता है? क्या? और इसलिए भाइयों बहनों, मैं आपसे आग्रह करने आया हूं, अब बिजली आप मुझे बताइए, यहां की स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को अगर बिजली मिल जाए तो वो नए कर्तव्य दिखा सकते हैं कि नहीं दिखा सकते? लेकिन बिजली के अभाव में यहां पर इतनी परेशानी हो रही है जिसकी इनको कोई चिंता नहीं है। भाइयों, हमने स्मार्ट सिटी बनाने का अभियान चलाया, कर्नाटका के बेलगावी सहित 7 शहरों को स्मार्ट सिटी के लिए पसंद किया गया और बेलगावी तो पहले राउंड में ही आ गया था, पहले राउंड में आ गया था। भाइयों बहनों, ये कर्नाटक की ऐसी सोती हुई सरकार है जिसको देखो, जब देखो, जहां देखो सो रहे हैं, मौज कर रहे हैं, मौज। स्मार्ट सिटी बनाने का काम भारत सरकार ने स्मार्ट सिटी के लिए 7 शहरों के लिए 836 करोड़ रुपया दिया,
836 करोड़ रुपया दिया। आपको जानकर के हैरानी होगी, ये कर्नाटक में ऐसी सोई पड़ी सरकार है, 836 में से अब तक ओनली 12 करोड़ रुपये का उपयोग किया। पैसे आपके, गांव आपका, विकास आपका, पैसे दबोच करके बैठे हैं। 824 करोड़ रुपीज ऐसे के ऐसे पड़े हैं। भाइयों बहनों, जिनको ऐसी कोई योजना में रुचि नहीं है, काम करने में रुचि नहीं है, ऐसे लोगों से भाइयों बहनों आप प्रगति होनी नहीं है। आज हम देश में पहली बार हमारी सरकार एविएशन पॉलिसी लाई, उड़ान योजना लाए। आपको जानकर के खुशी होगी, आज हिंदुस्तान में रेलवे के एसी कोच में जितने लोग यात्रा करते हैं उससे ज्यादा लोग हवाई जहाज में यात्रा करते हैं। और मेरा सपना है हवाई चप्पल पहनना वाला भी हवाई जहाज में उड़ सके, ऐसी स्थिति पैदा करनी है। और बेलगावी के मेरे भाइयों बहनों, हम हर छोटे शहर को उड़ान योजना से जोड़ने वाले हैं, बेलगांव के लोग भी भरोसा करें, ये होके रहने वाला है। भाइयों बहनों, ये हमारा पूरा इलाका गन्ना किसानों का इलाका है। हमने इथेनॉल की योजना बनाई, देश में पेट्रोल की आयात कम हो, हमारा गन्ना किसान को पैसा मिले। हमने गन्ना किसानों को ट्विटर पर 5.50 रुपया का रियायत देना तय किया, और ये भी कहा ये मिल वालों को पैसा नहीं जाएगा, गन्ना किसानों के खाते में सीधा पैसा जाएगा, ये हमने फैसला किया। भाइयों बहनों, आपके यहां 5 नदियां, कृष्णा, दूधगंगा, वेदगंगा, हिरण्यकेशी, गटप्रभा, उसके बाद भी इलाका पानी के लिए तरस रहा है। भाइयों, ये सरकार की नाकामी का जीता जागता सबूत है। और इसलिए भाइयों बहनों, हमने प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के तहत नदियों को जोड़ने का काम हो, डिसिल्टिंग का काम हो, वर्षा का पानी रोकने का काम हो, एक बड़ा अभियान चलाने की दिशा में हम आगे बढ़ रहे हैं। और इसलिए भाइयों बहनों, प्रधानमंत्री सिंचाई योजना के तहत हम देश की प्रगति में हम आगे बढ़ने वाले हैं। हमने एमएसपी 1.5 गुना कर दिया, किसान को पैदावार में जो खर्चा होगा एमएसपी 1.5 गुना होगा उससे, ताकि मेरे किसान को मदद मिल जाए। हमारे येदुरप्पा जी ने रेता बधु फंड की योजना जाहिर की है, मैं येदुरप्पा जी को बधाई देता हूं किसानों के लिए। उन्होंने ये भी कहा है कि उनकी सरकार बनने के बाद मुख्यमंत्री के कार्यालय में एक रेता बंधु विभाग शुरू किया जाएगा। भाइयों बहनों, उन्होंने पशुपालन के लिए 3000 करोड़ रुपए का कामधेनु फंड की योजना, कामधेनु फंड की योजना ये घोषित की है। एक प्रकार से कर्नाटक के सर्वांगीण विकास के लिए उन्होंने योजनाओं का निर्माण किया है। मैं आपसे आग्रह करता हूं, 12 मई तक जागते रहो। जागते रहोगे, घर घर जाओगे, मतदाताओं को मिलोगे, मतदान कराओगे, चुनाव जीतते रहोगे, येदुरप्पा की सरकार बनाओगे, बीजेपी की सरकार बनाओगे, स्वच्छ, सुंदर, सुरक्षित कर्नाटक निर्मित सोना, बन्नी एल्लरू कैजोडीसी, मेरे साथ मुट्ठी बंद करके बोलिए, सरकार बदली सी, ऐसे नहीं, दोनों हाथ ऊपर करके पूरी ताकत से बोलिए, सरकार बदली सी,
सरकार बदली से, सरकार बदली से, सरकार बदली से, और जोर से बोलिए सरकार बदली से, सरकार बदली से, सरकार बदली से। बहुत बहुत धन्यवाद। ಇದು ಬೆಳಗಾವಿಯ ಬಿಜೆಪಿ ಸಮಾವೇಶದಲ್ಲಿ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರ ಮಾತು. 20ನೇ ಪ್ರಚಾರದ ಭಾಷಣವನ್ನು ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಈಗಾಗಲೇ ಮುಗಿಸಿರುವಂತದ್ದು. ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರದ ವಿರುದ್ಧ ವಾಗ್ದಾಳಿಯನ್ನ ನಡೆಸಿದ್ದಾರೆ. ನಕಲಿ ವೋಟರ್ ಐಡಿಯ ಕುರಿತಾಗಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಚಾಟಿಯನ್ನ ಬೀಸಿರುವಂತದ್ದು. ಇದರ ಜೊತೆಗೆ ಕೇಂದ್ರ ಕೊಡುವಂತಹ ಅನುದಾನ ಏನಿದೆ ಅದನ್ನ ರಾಜ್ಯಕಾರ ವಿನಿಯೋಗಿಸೋದರಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ವಿಫಲ ಆಗಿದೆ ಅನ್ನೋದರ ಮಾತನ್ನು ಕೂಡ ಹೇಳಿರುವಂಥದ್ದು. ಈಗಾಗಲೇ ಕೇಂದ್ರ 836 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿಗಳನ್ನು ಬಿಡುಗಡೆಗೊಳಿಸಿದೆ ಅಭಿವೃದ್ಧಿಗೋಸ್ಕರ. ಆದರೆ ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ಬಳಕೆ ಮಾಡಿರುವಂಥದ್ದು ಕೇವಲ 12 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ. 824 ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ ಇನ್ನೂ ಕೂಡ ಬಾಕಿ ಇದೆ. ಇದು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದ ಸಾಧನೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಮಾತನ್ನು ಪ್ರಧಾನಿ ಮೋದಿ ಬೆಳಗಾವಿಯ ಬಿಜೆಪಿ ಸಮಾವೇಶದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಶಾಸಕರನ್ನ ನಾನು ನಮ್ಮ ಪ್ರತಿನಿಧಿಗಳನ್ನ ಸ್ವಾಗತವನ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ಮಾತನಾಡೋಣ. ನಮ್ಮ ರಿಪೋರ್ಟರ್ ಆನಂದ ಬೈದನ ಮನೆ ಇದೀಗ ನ್ಯೂಸ್ ಡೆಸ್ಕ್ ನಿಂದ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ನೇರ ಸಂಪರ್ಕದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಎಸ್ ಆನಂದ, 20ನೇ ಚುನಾವಣಾ ಪ್ರಚಾರದ ಭಾಷಣವನ್ನ ಪ್ರಧಾನಿ ಈಗಷ್ಟೇ ಮುಗಿಸಿರುವಂತದ್ದು, ಯಥಾಶೈಲಿಯಲ್ಲಿ ರಾಜ್ಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಸರ್ಕಾರದ ವಿರುದ್ಧ ಅವರು ವಾಕ್ಪ್ರಹಾರವನ್ನ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಸೊ ಅವರ ಭಾಷಣದ ಒಳಮರ್ಮವನ್ನ ಹೇಳೋದಾದ್ರೆ, ವೀಣಾ, 20ನೇ ರ್ಯಾಲಿಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಿದಂಥ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಸಹಜವಾಗಿ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ವಿಚಾರದ ಬಗ್ಗೆ ಬೆಳಗಾವಿಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಸ್ತಾಪ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಾಧನೆಗಳು ಮತ್ತು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರ ವೈಫಲ್ಯಗಳನ್ನು ಪಟ್ಟಿ ಮಾಡುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ತಮ್ಮ ಭಾಷಣದಲ್ಲಿ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಸುಮಾರು 40 ನಿಮಿಷಗಳ ಭಾಷಣದಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಪ್ರಧಾನಿ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಪ್ರಸ್ತಾಪ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಅಂದರೆ ಕೇಂದ್ರ ಸರ್ಕಾರ ನೀಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಏನು ವಚನಬದ್ಧತೆ ಏನಿದೆ ಅಂದರೆ ನಾವು ಕೊಟ್ಟಿರತಕ್ಕಂಥ ಭರವಸೆಗಳಿಗೆ ಪೂರಕವಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಜನಸಾಮಾನ್ಯರು ಕೂಡ ಮೇಲ್ವರ್ಗದ ಅಂದರೆ ದೊಡ್ಡ ಮಟ್ಟದ ಸೇವೆಗಳು ಲಭ್ಯ ಆಗಬೇಕು ಅನ್ನೋ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಒಂದು ಬದ್ಧತೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಒಂದು ಸಂಕಲ್ಪದ ದಿಕ್ಕಿನಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತೆ ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಕೂಡ ಇವತ್ತು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಅಂದರೆ ಸಾಮಾನ್ಯ ವರ್ಗದ ವ್ಯಕ್ತಿ ಅಂದರೆ ಎಸಿ ರೈಲಿನಲ್ಲಿ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡ್ತಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ವ್ಯಕ್ತಿಯು ಕೂಡ ಅಂದರೆ ವಿಮಾನದಲ್ಲಿ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡುವಷ್ಟು ಮಟ್ಟಿಗೆ ಆರ್ಥಿಕ ಶಕ್ತಿ ಅವರು ಸಿಗಬೇಕಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಮತ್ತು ಒಟ್ಟಾರೆ ಔದ್ಯೋಗಿಕ ರಂಗ ಸೇರಿದಾಗೆ ಕೈಗಾರಿಕಾ ರಂಗದಲ್ಲಿ ಸೇರಿದಾಗೆ ಸೊ ಎಲ್ಲ ರಂಗದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಆಶಾದಾಯಕವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರಗತಿ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂತಕ್ಕಂಥದ್ದು. ಒಟ್ಟಾರೆ ದೇಶದ ಪ್ರಗತಿಯನ್ನು ಮುಂದಿಟ್ಟುಕೊಂಡು ನಾವು ನಮ್ಮ ಸರ್ಕಾರ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದು ನಮ್ಮ ದೇಶ ಫಸ್ಟ್ ಬರಬೇಕು ಅನ್ನತಕ್ಕಂಥ ದೃಷ್ಟಿಯಲ್ಲಿ ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಾವು ಆ ಒಂದು ಆರಂಭ ಹಂತದಲ್ಲೂ ಕೂಡ ಈಗ ತಿಳ್ಕೊಂಡು ನಿರಂತರವಾಗಿ ಅದೇ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ವಿ. ಆದರೆ ಅದಕ್ಕೆ ವ್ಯತಿರಿಕ್ತವಾಗಿರುವಂಥ ಸನ್ನಿವೇಶಗಳು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದಲ್ಲಿ ಇರತಕ್ಕಂಥದ್ದು, ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಯಾವುದೇ ರೀತಿ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಪರವಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಚಿಂತನೆಗಳು ಇಲ್ಲೇ ಇರೋದನ್ನು ನಾವು ಕಾಣಬಹುದಾಗಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿಯೇ ಏನು ರಾಜ್ಯದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಕ್ಕಂಥ ಸಿದ್ದರಾಮಯ್ಯ ಸರ್ಕಾರವನ್ನು ಬದಲಾವಣೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಅನಿವಾರ್ಯತೆ ಕಂಡು ಬಂದಿದೆ. ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಅವರು ಈ ಹಿಂದಿನ ಭಾಷಣಗಳಲ್ಲಿ ಪ್ರಸ್ತಾಪ ಮಾಡಿದ ಹಾಗೆ ಶೌಚಾಲಯ ನಿರ್ಮಾಣದ ಅಗತ್ಯತೆಗಳನ್ನು ಪ್ರತಿಪಾದನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಮೋದಿ ಅವರು. ಮತ್ತು ಇನ್ನೊಂದು ರೈಲ್ವೆ ಯೋಜನೆಗಳಾಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಪ್ರಗತಿ ಬಗ್ಗೆಯೂ ಕೂಡ ಪ್ರತಿಪಾದನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತು ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ಅಂದರೆ ಬೆಂಗಳೂರು ಇತ್ತೀಚೆಗೆ ನಡೆದಂಥ ನಕಲಿ ವೋಟರ್ ಐ ಡಿ ಪತ್ತೆ ಪ್ರಕರಣದ ಬಗ್ಗೆಯೂ ಕೂಡ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಪ್ರಸ್ತಾಪ ಮಾಡಿದ ಮೂಲಕ ವಾಮಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಸರ್ಕಾರವನ್ನು ವಾಮಮಾರ್ಗದಲ್ಲಿ ಒಟ್ಟು ಸರ್ಕಾರ ಮತ್ತೆ ಅಧಿಕಾರ ಹಿಡಿಯುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಇರುವಂಥ ಏನು ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದ ವಿರುದ್ಧ ವಾಗ್ದಾಳಿ ಮಾಡೋ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡಿದರೆ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾಯಕರ ಏನು ಒಟ್ಟಾರೆ ಏನು ಅದು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾಯಕರುಗಳು ನಡೆದ ಚುನಾವಣಾ ಅಕ್ರಮ ನಡೆಸಲು ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಾಗ ಎಲ್ಲ ಅಕ್ರಮದ ಬಗ್ಗೆಯೂ ಕೂಡ ಸಮರ್ಪಕವಾದ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡುವಂಥ ಪ್ರಯತ್ನವನ್ನು ಕೂಡ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಒಟ್ಟಲ್ಲಿ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ವಿರುದ್ಧ ಆರೋಪಗಳನ್ನು ಮಾಡ್ತಾ ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ವಿಚಾರಗಳ ಬಗ್ಗೆ ಚರ್ಚೆ ಮಾಡ್ತಾ ರಾಜ್ಯ ಸರ್ಕಾರದ ವೈಫಲ್ಯಗಳನ್ನು ಪಟ್ಟಿ ಮಾಡ್ತಾ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ನಾಯಕರ ವಿರುದ್ಧ ವಾಗ್ದಾಳಿಯನ್ನು ಮುಂದುವರಿಸ್ತಾ ಬಿಜೆಪಿಗೆ ಮತ ನೀಡಿ ಅಂತಕ್ಕಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳಿರುವಂಥ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಕೊನೆಯ ಭಾಷಣಕ್ಕಾಗಿ ಈಗ ಬೀದರ್ಗೆ ತೆರಳಿದ್ದಾರೆ. ಅಂದರೆ ಇದುವರೆಗೆ 21 ರ್ಯಾಲಿಗಳನ್ನು ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಿರ್ಧಾರ ಮಾಡಿದಂಥ ನರೇಂದ್ರ ಮೋದಿ ಅವರು ಈಗಾಗಲೇ 20 ರ್ಯಾಲಿಗಳನ್ನು ಪೂರ್ಣಗೊಳಿಸಿ ಬೆಳಗಾವಿಯಿಂದ ಬೀದರ್ಗೆ ಹೊರಟಿದ್ದಾರೆ. ವೀಣಾ, ಎಸ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಆನಂದ್.